हाँ, ये मिस्त्री काम कर रहे हैं। देखिए किस तरह का इनका दिमाग है, जो ये चुनाई कर रहे हैं। कितनी इनकी स्पीड है और दिमाग से कितनी इनकी सफाई है चुनाई करने में। ये सबसे अच्छी चुनाई काम करते हैं। देखिए कितना काम फास्ट से कर रहे हैं और कितनी सफाई है इनके काम में। देखते रहे काम में सफाई कितनी है। और अच्छे से ध्यान से देखिएगा, ऐसे साउंड लगाया जाता है। ऐसे साउंड लगा रहे हैं। ईंटा इधर ये मौका बांध ले जा रहे हैं। और ये काम अपने दिमाग की बात है। देखिए कितना कैसा काम करते हैं। ये काम बैक आउट में काम करते हैं। इनकी लाइफ स्टाइल कुछ क्या मंजिल बना रहे हो? बंडल कैसे लगाया जाता है? लग गया इस तरह दुनिया